নতে বিদুষার্থ গতিম হি বিষ্ণু দুরাশয়াজে বহিরাথমান অন্ধ্যায়থন্দৈরুপনীয়মান তেয়োপি শিচিতান্তমুরুদাম নিবাধ্যা। শিশিল ভক্তি সিদ্ধান্ত, শিশিল ভক্তি সিদ্ধান্ত সরস্বতী গোস্বামী ঠাকুর জি নে বতায়ে, জব তক গুরু তত্ত্ব মে সুপ্রতিষ্ঠিত নহি হো পাওগে তব তক বাস্তব হরিভজন শুরু নহি হোতা। গৌড়ীয় গোষ্ঠীপতি শিশিল ভক্তি সিদ্ধান্ত সরস্বতী গোস্বামী ঠাকুর জি নে বতায়ে, জব তক গুরু তত্ত্ব মে সুপ্রতিষ্ঠিত নহি হো পাওগে, বৈষ্ণব তত্ত্ব মে সুপ্রতিষ্ঠিত নহি হো পাওগে, এ গম্ভীর তত্ত্ব কো অনুভব মে নহি লা পাওগে, তব তক হরিভজন শুরুয়াতি নহি হোতা, নট পসিবল। এই জগৎ মে আপ লোক শুনে হোঙ্গে স্বার্থপরতা নিঃস্বার্থপরতা, এ দোনো শব্দ কা সাথ আপ লোক পরিচিত হ্যায় শায়দ। স্বার্থপরতা শুনে কাজ সাথ সাথ আপকা মন মে দুঃখ হতা হ্যাঁ, নিঃস্বার্থপরতা এ শব্দ শুনে কাজ সাথ থোড়া আনন্দ হতা হ্যাঁ, নিঃস্বার্থ হ্যাঁ। স্বার্থ নিঃস্বার্থ এ শব্দ কাজ যে বিদ্যদ্রুড়ি বৃত্তি হে আম আদমি কো পতা নই হ্যাঁ। সাধারণ আদমি ছোটে ছোটে বাতো পর ধ্যান দেখে শব্দ কা গভীর যে অন্তর্নিহিত অর্থ হনুভব মে নহি লা পাতে, সম্ভব নই। বিদ্যুৎ দ্রোড়ি বৃত্তি যে শ্লোক দেখে শুরু কিয়া থা শ্রী শিল প্রহ্লাদ মহারাজ জি কা কহনা হ্যাঁ, ন তে বিদু স্বার্থ গতিম হি বিষ্ণু, ये लोग अपना स्वार्थ क्या है ये लोग कुछ जानकारी है ही नहीं, लेकिन गुरु बन के बैठे। प्रहलाद महाराज जी का कहना है, नौते विदु स्वार्थ गतिम हि विष्णु दूरा सयाजे वहिरर्थ माने, अंतरअर्थ और बहिरअर्थ दोनों में फर्क ये है, जो मेटेरियल आदमी है চাহে আমারা মাপিক সন্তো কা বেস লেকে বেঠা হুয়া হ্যায় ফির ভি উসকা জো দর্শন হ্যায় বহির্দৃষ্টি, বাহারি চিজো পর উসকা মন রমন করতে রহতে হ্যায়, অন্তর্দৃষ্টি নেই হ্যায়। অর শুদ্ধ গুরু বৈষ্ণব কা জো অন্তঃকরণ হ্যায় ও হর বকত অপ্রাকৃত বিষয় মে রমন করতে রহতে হ্যায়, ইসমে কোই সন্দেহ হ্যায় নেই। প্রহ্লাদ মহারাজ নে বতায়ে, এ লোকো তো গুরু মান কে বেঠে, লেকিন এ লোক বাস্তব স্বার্থ ক্যা হ্যায় ইসকা বারে মে লোক জানকারি হ্যায়ই নেই। কহাঁ সে সিখা তুমনে হরি ভক্তি, এ লোকো না সিখায়া? প্রহ্লাদ মহারাজ, হোয়াটস দ্যাট, এ লোক জানতাই নেই ইস বিষয় মে, জানকারি হ্যায়ই নেই, কেসে সিখায়েগা, ও জানতা নেই সব বিষয়। স্বার্থ শব্দ কা থোড়া ব্যাকরণ মে ব্যাখ্যা কিয়া যায় তো উসমে আতা হ্যায় স্ব অর্থ, স্ব কা ভি বহুত সারে ব্যাখ্যা হ্যায়, স্ব মতলব আপনে কো দিখাতা হ্যায় ইয়ে হাম হ্যায় স্ব, অর স্ব কা অর এক গম্ভীর অর্থ হ্যায় যো আত্মা হ্যায় জীবাত্মা। আদমি তো এ জড় শরীর ওর সূক্ষ্ম দেহ ও তো সূক্ষ্ম শরীর তক ভি যা নহি পাতা, সূক্ষ্ম শরীর এ ভি দূর কি বাত হ্যায়, ইতনা তক যা নহি পাতা, কে গ্রস বডি, চামারো কা মাপিক, চামার জেসে হ্যায় না লেদার ম্যান, দে আর অলওয়েজ বিজি উইথ স্কিন। বৈষ্ণব লোক কা এ দর্শন নহি হ্যায়, ব্লাড অ্যান্ড ফ্লেশ কনসেপশন গুরু বৈষ্ণব মে নহি হ্যায়, বড়া উঁচা
उसका बारे में कोई रिमार्क पास करने जाए, आई विल हैव टू थिंक ट्वाइस बिफोर दैट, नॉट ट्वाइस, थाउजेंड्स ऑफ टाइम, नहीं तो हम बोका है, मूर्ख है, प्रमाण हो जाएगा। उसका गंभीर आशय क्या है, ये सब बड़ा ऊंचा चीज है। स्व अर्थ बोलने से प्रहलाद महाराज का भावना ये है, नौते विदु स्वार्थ गतिम ही विष्णु, स्व अर्थ इसके विषय में इसका जानकारी है नहीं, अर्थात आत्म तत्व का विषय में इसका जानकारी है नहीं, ये माने होता है। स्वार्थ और निस्वार्थ परता, आज जो टॉपिक्स रखा गया वो संडे को मॉर्निंग हो पाएगा, बिकॉज दो तीन घंटा कुछ भी नहीं ये सब गंभीर विषय में, काल का विषय का थोड़ा एक्सटेंशन। जो स्वार्थपरता निस्वार्थपरता है, निस्वार्थपरता का आड़ में जितना स्वार्थपरता चलता है, यू कैन नॉट इमेजिन, दोस पीपल दे आर ऑल फूलिश इडियट, दे कैन नॉट रियलाइज। निस्वार्थपरता का हम पर्दा रखा है सामने बैनर, बट बिहाइंड दैट व्हाट गोइंग यू कैन नॉट इमेजिन, बड़ा चीज है। लेकिन वैष्णवों का कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं है, कहाँ भी बैठा दो वो सब आएगा, भगवान सब भेज दें, प्रचार भी हो जाएगा, आपका सहायता का जरूरत है नहीं। इसके आचरण ही प्रचार, इस विषय में अंतिम दो दिन हम प्रचार विषय में हम बोलेंगे, वैष्णवों का आचरण इट्सेल्फ प्रचार, क्या बकबक करोगे, फालतू बात है, क्या बोलोगे, वैष्णव का जो आचरण है वो बैठे रहेगा, वो आचरण देख के वो सीख जाएगा। रूप सनातन कोई अमेरिका रसिया नहीं गया था, पौपाद ने सिखाया रूप सनातन गोसाई पादों का आचरण को भरपूर ले लो, इसके बाद प्रचार करोगे कि पाचार करोगे कुछ भी करोगे, दैट्स आफ्टर दैट वी कैन थिंक। जो भी है, इस विषय पर ज़्यादा चर्चा करने का टाइम नहीं है, टॉपिक्स आएगा। सत्संग प्राप्ते पुंगवीर बहुवीर सुकृति पूर्व संचितोय, दैट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड, बताएं। सत्संग कोई मामूली बात नहीं है, सत्संगों का ग्रेविटी, सत्संग कैसा है, व्हाट इज द प्रोसीड्योर, सत्संग बोलने से ही होता नहीं, मूर्ख का मापी। सत्संग कैसे किया जाता है, कौन सत है, कैसे किया जाता है, प्रोसीड्योर भक्तिमती ठाकुर लिखा है, सत्संग प्रणाली विचार, साधु संग कोई देखने का टाइम ही नहीं, वी हैव नो टाइम, क्या बताए, उल्टा सीधा बता, बाजार का बातें बताएंगे। अगर भक्तिमती ठाकुर बहुपात को फेंक दो, छोड़ दो, तो तुम गौड़िया मठ का है ही नहीं, काय को गौड़िया मठ का स्टैम्प लगा के रखे हो, कोई दरकार तो है नहीं, बदनामी करोगे, कोई दरकार नहीं। शास्त्रों में बताया गया, भागवत में, साधु संग क्यों करे, साधु संग करने का क्या महिमा है, शास्त्रों में बताया गया भागवत में, संत एव अस्य छिन्दन्ति मनु व्यासंगम उक्ति भी, अतः दुस्संगम उत्सृज्यो नोत्सृज्यो उत्सृज्यो, जैसे ब्रह्मा जी ने बताया था स्तंभे उदपास्य ज्ञाने प्रयास उदपास्य, हम ये ज्ञान का जो प्रयास इसको लेके बहुत दूर फेंकेंगे, इतना दूर किसी का नजर में नहीं आए, इधर भी ये भाव है। सत्संग बलजैन बोजैन दुस्संग मुत्सृज्यो, दुस्संग जो है वो दुस्संग हम पूरा छ महीना तक, दुस्संग दुस्संग कैसा है डिफरेंट एंगल से बताते रहेंगे, गुरुवर्कर का दर्शन पागल हो जाओगे, जिंदगी में सुना ही नहीं, दुस्संग क्या चीज़ है, कैसे कैसे दुस्संग होता है, अनजाने में जानने में, अब भजन नहीं होता हमारा, कैसे भजन होगा, भजन का रास्ते पर चलो तो भजन होगा, ऐसे होगा भजन, वाह बहुत है। दुस्संग मुत्सृज्यो सत्सु सज्जित बुद्धिमान,
बुद्धिमान कौन है, काल बताया था भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी को बताया थे, देख सब देयर इंटेलिजेंट अकॉर्डिंग टू देयर ओन एस्टिमेशन, हम बड़ा बुद्धिमान है, महाराज को बोका बना देंगे। अरे इज इट पॉसिबल, फूलिश नंबर वन, महाराज को बोका बनाओगे, वो स्तर में है, तुम तो नीचे धोखा खा जाओगे, तो क्या बोका बनाओगे तुम, वो क्या है जड़ जगत का कुत्ता बिल्ली का मापी के रमन कर रहा है इसका, इस विषय में। दुस्संग मुस्सिजो सत्सु सज्जे तो बुद्धिमान हो, भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी को बताया बुद्धिमान कौन है, सब सोचता है मैं बड़ा बुद्धिमान हूं। भगवान श्री कृष्ण उद्धव को बताया, काल भी बताया था, याद होगा आपको, नहीं याद होगा, याद है कि नहीं, क्या याद है, एषा बुद्धिमताम बुद्धि मनीषा च मनीषीणाम यह सत्यम अनृते नेह मरते न अपनति अमृतम, सब अमृत छोड़ के बीज भक्खन कर रहा है, इल्यूजन माया, माया कब्जा में ले लिया सब कोई को, माया का बाहरी जे जाना बहुत मुश्किल है, माया का बाहर जाना मुश्किल, माया का बाहर हो तो गुरु शुद्ध गुरु वैष्णव के पास जाओ, रहो रहो को देखो ये क्या करता है, दिन भर क्या करता है तुम्हारा लिए, जो बात दे के शुरुआत किया था उसमें स्वार्थपरता निस्वार्थपरता, लेकिन और एक गुप्त बात है इसका बारे में किसी का पता नहीं, कोई चर्चा में नहीं आता, कोई जानता ही नहीं, एकदम शुद्ध वैष्णव के पास है, ये क्या है स्वार्थपरता निस्वार्थपरता, उसके बाद एक गुप्त शब्द है परार्थपरता, दैट ओनली प्रहलाद महाराज कैन नो, यू कैन नॉट नो, अशुद्ध वैष्णव जिसका जीवन है, जीवन जिंदगी प्राण दे देंगे प्रभुपाद के लिए, वो जानता है, तुम क्या जानोगे, तुम क्या जानोगे इसका विषय में, परार्थपरता ये संतों का पास है, ये एक संपत्ति, अपना जीवन जिंदगी देखे, तुम्हारा भावना को चिंता को डार्टिनेस को पूरा धोके निर्मल करके गोलोक में भेजे, बोलो क्या उपकार, गौड़िया मठ का आज जो अवदान वैशिष्ट है वो चर्चा करे तो कितना दिन लगेगा, दो चार घंटा तो मामूली बात है, सामान्य बात है, हंसी के कुछ भी नहीं, जो गौड़िया मठ में मैं हूं, मेरा छाती 42-45 इंची हो 48 इंची, मैं गौड़िया मठ का हूं, इतना आनंद है हमारा अंदर में, फिर भी दुखी हो जाता हूं वर्तमान परिस्थिति देखकर, कॉन्शियसनेस का डिग्रेडेशन ऑफ कॉन्शियसनेस, डिग्रेडेशन ऑफ ह्यूमैनिटी कैन पुट यू इनटू हेल टुडे और टुमोरो, ये जन्म में देख नहीं पाओगे, सुंदर शरीर है बट डिग्रेडेशन ऑफ ह्यूमैनिटी कैन पुट यू इनटू हेल 100%, काल भी बताया था ये होनी नहीं चाहिए, ऊंचा नजर ऐसा नहीं है, शुद्ध वैष्णव का बात ऊंचा नजर है, कैसे बचाया जाए आम आदमी को, कैसे बचाया जाए गोलोक धाम में लेने का व्यवस्था किया जाए, आई कैन नॉट मेक फूल ऑफ यू, उनको बोका बनाने के लिए हम साधु वेश नहीं लिया, कुछ भी हमारा कंडीशन हो जाए, स्वार्थपरता निस्वार्थपरता और परार्थपरता, परार्थपरता में आता है जो दूसरे के लिए क्या किया जाए, मेरा आचरण कैरेक्टर हमारा शुद्ध आचरण हमारा बिहेवियर हमारा आइडियलिज्म सब दूसरे का अंदर में एक प्रभाव फैल सकता है, यू कैन सी परम भज माधव गुस्सी में आ भक्ति वाला तित्व, लेकिन जो आचरण दूसरे का अंदर में इंप्रेशन फेंक सकता है, ये साधु का बड़ा योगदान अवदान है, चेंज कर सकता है, एक साधु किसी अवस्था में किसी देश में पहुंच जाए सिर्फ बैठे रहेगा प्रचार हो जाएगा, उसका आचरण प्रचार है, जो भी है परार्थपरता, प्रहलाद महाराज जी कह रहे हैं बहुत सारे श्लोक हैं, इसमें प्रहलाद महाराज जी कह रहे हैं नृसिंहदेव के पास ज्यादातर संत महात्मा लोग छिप जाते हैं, हम भजन करेंगे अपना मंगल करेंगे, प्रहलाद महाराज कह रहे प्रभु हम इतना सेल्फिश नहीं है, स्वार्थी नहीं है कि अपना मंगल का चिंता करे, सु एक साधु का जिंदगी है सब कोई का लिए,
ले सको, हिम्मत है तो लो, नहीं तो भागो। नहीं तो पॉलिटिशियन का मापिक सोचो, ये दूसरे मठ का है, ये दूसरे महाराज का है, हमारा ग्रुप का नहीं, सोचते रहो मरो। तुम्हारा इच्छा है मरने के लिए आए हो तो मरो, क्या करो हम। भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी को बता रहे हैं कि वो बुद्धिमानों में वो बुद्धिमान है, आदमियों का जो मनीषा है उसमें वो सर्वोत्तम मनीषा है, जो एक दो दिन का दो पल का जिंदगी प्राप्त करके वास्तव अमृत, व्हाट इज अमृत, कुंभ मेला में अमृत है, काल भी बताया था, मई भक्ति ही भूतानाम अमृतोत्ताय कल्पते, भगवान बोला मेरा पर जो वास्तव भक्ति नाटकबाजी नहीं है इसको अमृत बोला जाता है। ये अगर किसी का पास है, हे उद्धव ये अमृत प्राप्त करने के लिए चेष्टा कोई करे, ही इज रियल इंटेलिजेंट, रियल इंटेलिजेंट, वास्तव बुद्धिमान वो है, बाकी कोई बुद्धिमान नहीं। अपना बुद्धि के द्वारा नरक का रास्ता साफा करेगा, कुछ नहीं है। दे कैन यूज गुरु वैष्णव फॉर देयर पर्सनल एंड, है ना। गौरी मठ का बारे में हम बताएंगे संडे मॉर्निंग को, जिसका इच्छा आए ना आए तो हम ठाकुर जी को सुनाएंगे, हमारा कोई ऐसा कोई ये नहीं। लाभ पूजा प्रतिष्ठा, टू अरेस्ट द कारण प्रोवाइडेड ट्राइड इज द सीमिंगली अनप्लेजेंट ड्यूटी ऑफ गौरी मठ। सुना कि नहीं, कभी नहीं सुना, ये काम में लगा हूं मैं, चाहे मारे काटे कुछ भी करे, गाली दे कुछ भी, अपमान कर, हमारा कुछ नहीं आता। टू अरेस्ट द कारण प्रोवाइडेड ट्राइड इज द सीमिंगली अनप्लेजेंट ड्यूटी ऑफ गौरी मठ। ये बड़ा असंतोष हो जाएगा, क्यों महाराज ऐसा बोलता है, और कैसा बोले, कैसा बोले, ऐसे ही तो बोलेगा जैसे प्रभुपाद बोला है, केशव महाराज बोला हम तो केशव का लड़का है, माधव जी का, माधव गोस्वामी महाराज का लड़का है, तो ऐसे ही बोले हम तो। सत्संग दुस्संग मुत्सृज्य, अतः दुस्संग मुत्सृज्य सत्सु सज्जे तो बुद्धिमान हो, जो बुद्धिमान है और वास्तव साधु संग के लिए दौड़ेगा, वो जहां भी हो वहां जाएगा। क्यों, संत एव अश्विंदंति मनो व्यासंगम उक्ति भी, उसका अंदर में जितना सारे डर्टीनेस है, व्यासन है, सबको एकदम काट फेंक के फेंक देंगे, काट के फेंक देंगे बाहर। तुम्हारा अंदर में जितना डर्टीनेस है सबको साफा करके काट के बाहर में फेंक देंगे, इतना पावर है संतों का अंदर। तुम्हारा पावर है, कैन यू एक्सेप्ट, क्यों साधु का पास आया, क्यों दिखा लिया। अगर ले नहीं सकोगे तो नाटक करोगे, दिखा का मतलब क्या है, हम बोला दिखा का बारे में चर्चा करे तो बहुत दिन लगे। दिखा मतलब गुरु जी का बात आत्मसमर्पण करना चाहिए, किया नहीं, दिखा इज ए लॉन्ग प्रोसीड्योर। दिखा दिखा लिया, वास्तव दिखा, ये हमारा बात नहीं है, प्रभुपाद जी का। वास्तव दिखा एवं तथाकथित दिखा दोनों एक नहीं है, दोनों में नॉट हेवन एंड हेल डिफरेंस, इन्फिनिटी का डिफरेंस, नॉट हेवन एंड हेल डिफरेंस। वास्तव दिखा कैसा है, किसका हुआ, दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशित हो, भूत गाते हो कीर्तन खोल फटाके, लेकिन अनुभव में नहीं आता। दिव्य ज्ञान अगर नहीं हुआ कैसा दिखा हुआ है, कैसा दुखा हुआ है, दिव्य ज्ञान नहीं हुआ, एक ही दो ही दिखा हुआ है, वास्तव दिखा। गोस्वामी लोगों का एक एक आचरण के मानो, नहीं तो सब अंधेरे में जाएगा, सब गोस्वामी जो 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 बोला है सब मानो, एक एक करके सब अंधेरे में जाए, गया जाएगा। ये शास्त्रों का विचार के अनुसार समय बहुत कम है, चर्चा का समय नहीं है। संत एव अश्विंदंति मनोव्यासंगम उक्ति भी, उक्ति भी मतलब विश्वनाथ चकोदय प्रवचनादि भी, ट्रांसेंडेंटल साउंड वाइब्रेशन कमिंग आउट ऑफ द लोटस माउथ ऑफ गुरु वैष्णव, नॉट ऑर्डिनरी शब्द। हीरो हीरोइन बाजार में बोलता है कुत्ता बिल्ली का, वो शब्द नहीं है, साधु का जवान से जो शब्द निकालता है ये बानों का मापी, धनुष का प्रत्युंचा से निकल गया तो निकल गया,
रिटर्न नहीं आएगा। सिद्धांत तो बोला तो सिद्धांत तो है, जो करना है कर, पौपात का सिद्धांत तो है, भक्ति विनोद ठाकुर का सिद्धांत, कुछ भी कर ले। ये विचार है, समय कम है, साधु कैसा है, साधु संग कैसे किया जाता है, ये चर्चा कोई मामूली नहीं। 20 मिनट जो भी है, ठाकुर जी का इच्छा है, इतना था कि होना था, होनी थी। आप इधर ही विश्राम दे, नया वक्ता आए आप सुन लो थोड़ा बहुत, क्योंकि आए सम्मान। हाँ, हम तो सन्यास नहीं है, हमारा कोई सम्मान है नहीं, सन्यास का सम्मान है, सन्यास चतुर्वर्ण में आता है उसका सम्मान है, हमारा कोई ऐसा कोई बात नहीं। वांछा कल्प दुर्वश्य के पास सिंधु व्यवचोपति तानंग पावन वैष्णव्यो नमो नमः।